कि वे न्यू गोवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन करें। निवेदन है, आप कृपया बटन दबाकर फलक का अनावरण करें। इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम मेरे प्रिय सहयोगी और गोवा के लाडले स्वर्गीय मनोहर पर्रिकर जी के नाम पर रखा गया है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम के माध्यम से पर्रिकर जी का नाम यहां आने जाने वाले हर व्यक्ति की स्मृति में रहेगा। गोवा सरकार फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ ही सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी उतना ही बल दे रही है। गोवा में ईज ऑफ लिविंग बढ़े, यहां पर कोई भी व्यक्ति सरकारी योजनाओं के लाभ से वंचित ना रहे, इस दिशा में स्वयंपूर्ण गोवा अभियान बहुत सफल रहा है, बहुत अच्छा काम किया गया है। गोवा आज 100% सैचुरेशन का एक बहुत उत्तम उदाहरण बना है। आप सभी ऐसे ही विकास के कार्य करते रहिए, लोगों का जीवन आसान बनाते रहिए। इसी कामना के साथ मैं इस भव्य एयरपोर्ट के लिए आप सबको बधाई देते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं। राजधानी सावन सुमार 35 किलोमिटरांचेर दाबोळी आनी मोपा अशे दोन विमानतळ ऑपरेट करपी गोंय पयलें ल्हान राज्य म्हूण नागरी उड्डाण मंत्री उलयलो. पानाजी से 35 किलोमीटर दूर दोनों तरफ, उत्तर में मोपा और दक्षिण में डबोलिम, एक तरीके से हमारे क्षेत्र के यात्रियों के लिए सुगमता के लिए अपने मनपसंद एयरपोर्ट से वे यात्रा कर पाएंगे। और ये पहले बार इतिहास रचा जा रहा है प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में कि एक ही राज्य में, एक ही शहर में दो दो एयरपोर्ट्स की स्थापना हो रही है। एक नया इतिहास देश में प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में गोवा में रचा जा रहा है, मेरे भाई और बहनों। मोपा बरोबर दाबोळी चालू उरतलो, भिवपाची गरज ना म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. आतापर्यंत म्हणजे आमी मोपा एअरपोर्टाचें उक्तावण करता तोपर्यंत बऱ्याच जाणांनी विरोध केलो, राजकीय विरोध जालो, खूब मोठ्या प्रमाणात आंदोलनां जाली। ह्या फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात आमी खुबशे विरोध पळयले, कोर्टात गेले लोक, बट आज ह्या मोपाचे आमी खऱ्या अर्थात उक्तावण करता ही मनाक खूब खोस जाता। दाबोळी बी चालू उरतलो, तुमकां भिवपाची गरज ना, हे नेटात हांव सांगपाक सोदतां। मोपा विमानतळान गोंयची कनेक्टिव्हिटी मोठ्या प्रमाणात सुदारतली, ताचो लाव अर्थवेवस्थेच्या टुरिझम धरून वेगवेगळ्या उद्देग वेवसायीक मळांनी दिसतलो। देश विदेशांत एअर कनेक्टिव्हिटीक लागून गोंयच्या टुरिझमाक बूस्ट। रुंद बांदावळीच्या विमाना सयत सगळे तरेची विमानां मोपा हाताळटलो। वर्साक 44 लाख प्रवासी हाताळपाची ताक, अदमास 33 लाख प्रवाशांची वर्सुकी वाड। एअरपोर्टार माल हाताळूंक सुरवेक वर्साक 25,000 metric ton cargo terminal. Cargo टर्मिनलाची दर वर्सा 1.5 लाख मेट्रीक टन ताक वाडोवंक मेळटली। विमानतळार कार्गो टर्मिनलाक लागून गोंया सावन निर्गतीक उर्बा। 6,000 मायज लोकांक प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष रोजगार संदी। राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय बाजारपेठेत गोंयच्या उत्पादनांचे मागणेक बूस्ट। तरणाट्यांक प्रशिक्षण दिवंक विमानतळार कौशल्य विकास केंद्र। Bureau report, Prudent.